मॉर्निंग फ्रेंड्स, लीजिए तो फिर से एक बार आपके सामने आ चुका हूँ अर्जुन सिंह मेरे यूट्यूब चैनल घुमा काटजू में। 26 जनवरी का दिन आज 71वां प्रजासत्ताक दिन। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं हो। दोस्तों, पहाड़ों पर भी बहुत जाना हुआ, मंदिरों में बहुत जाना हुआ, लेकिन आज एक ऐसी जगह पर मैं आपको लेके आया हूँ। ये जगह है संदन वैली। पूरे एशिया खंड में ये दूसरे नंबर। तो मुंबई से जितने भी लोग आने वाले हैं उनको मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप संदन वैली आते हैं तो पेट्रोल डीजल से आए। अगर सीएनजी को लेके आते हैं तो मुंबई से लेकर संदन वैली तक आपको कहीं पर सीएनजी मिलने वाला नहीं है। तो एक रिक्वेस्ट ये भी करना चाहूँगा कि अगर आप आए तो सब तैयारियों के साथ आइएगा। हम लोग निकले थे भाईंदर से रात को 4 बजे और यहाँ पहुँचते पहुँचते 11 बज चुके हैं। रास्ता इतना ख़राब है, इतना ख़राब रास्ता आज तक मैंने देखा नहीं है। बीच में ऊपर से हमारी गाड़ी का एक पंक्चर भी हो गया था, उसमें भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ। और ये एकदम इंटरनल छोटा एक गांव है, वहाँ पर ये संदन वैली है। तो चलते हैं दोस्तों। हर बार की तरह आज भी मेरे साथ मेरी वाइफ अभिमन्यु कम यार। ये अभिमन्यु बहुत एक्साइटमेंट है। 26 जनवरी 2 फ्लैग लेके आया हुआ है। बाद में मैं आपको मेरी वाइफ को भी दिखाता हूँ। चलते दोस्तों संदन वैली, आइए मैं आपको लेके चलता हूँ। मेरी वाइफ सोनल, अभिमन्यु, चलते हैं दोस्तों संदन वैली। 11:30 बज चुके हैं। धूप में आए हुए हैं, लेकिन यहाँ का जो वॉकिंग डिस्टेंस है वो बहुत कम है, ऐसा सुना हुआ है। अभी प्रैक्टिकल जा रहे हैं तो पता लगेगा कि कितना दूर है यहाँ से। लेकिन सही में बहुत ही माइंड ब्लोइंग जगह है ये। बारिश का सीजन अगर यहाँ पर रहेगा तो पता नहीं क्या सौंदर्य रहेगा इधर का। छोटा सा घना सा जंगल, और जंगल के बीच में सोनल, अभिमन्यु और मैं। एकदम बहुत ही अमेजिंग जगह है ये। ये थोड़ी सी छाव है, जंगल घना है, इसके लिए अच्छा लग रहा है। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। हाँ। सोनल अच्छा लग रहा है।
यहाँ से वैली स्टार्ट होती है। अब तक हम मैदान से जंगल से आ रहे थे, यहाँ से ये वैली स्टार्ट होगी। यहाँ पर एक पानी का जो झरना बहता है उस तरह का एक ट्रैक बना हुआ है, यहाँ से वैली स्टार्ट हो रही है। चलते हैं अंदर, और भी लोग यहाँ पर आए होंगे, देखते जाके। कुदरत का अद्भुत नज़ारा। करोड़ों साल पहले कोई भूकंप आया होगा और ये दो पहाड़ फट के अलग हो गए, उसका एक स्टार्टिंग पॉइंट है ये। जैसा सुना है, आज तक वीडियो में देखा था, वहां पर आज मैं फैमिली के साथ आ चुका हूं। दोस्तों आपको लेके चलता हूं, ये संदन वैली का एंट्रेंस है। अंदर जाते हैं, देखते हैं क्या नजारा है, कितना चौड़ा है, कितना किलोमीटर है। सुना है कि ये 2 किलोमीटर लंबी और 200 फीट की हाइट पर है। जाके देखते हैं ये संदन वैली कैसी है। ट्रैकिंग पे चलते हैं तो एनर्जेटिक फूड या आपके पास नींबू पानी, एनर्जी ड्रिंक, ये सब होना चाहिए। अभी हम लोग एंट्रेंस पे ही है, लेकिन फिर भी रास्ता इतना डेंजर है, अगर उतरने में ज़रा सा भी स्लिप हो जाएगा ना तो आपकी हड्डियाँ टूट सकती है, दांत टूट सकते हैं। इसलिए अगर आप यहाँ पर आए तो आपको अच्छी क्वालिटी के शूज़ पहनने हैं और ध्यान से संभल के उतरना है। मोदी साहब ने स्वच्छ भारत का अभियान चलाया हुआ है, तो उस हिसाब से हमारा एक ये फर्ज बनता है कि हम हमारा घर साफ रखते हैं। उसी तरह पर कहीं घूमने जाते हैं तो वहाँ पर भी हमको साफ रखना चाहिए, गंदगी नहीं फैलाना चाहिए। लेकिन मैंने ये बात नोटिस किया कि कहीं पर भी जाता हूँ मैं घूमने के लिए, तो जो भी टूरिस्ट वहाँ पर आते हैं वो अपने साथ पानी की बोतल लेके आते हैं, नाश्ते के लिए कुछ पाउच लेके आते हैं, वेफर हैं, कुछ भी लेके आते हैं। तो खाना खाने के बाद वो इस तरह फेंक के भाग जाते हैं। ये देखिए क्या है। दोस्तों रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप ऐसी जगह पर आ रहे हो, क्यों गंदगी फैला रहे हो? इससे पता लगता है कि आप अपने घर में भी गंदे ही हो, तभी तो यहाँ पर आप गंदगी फैला रहे हो। तो प्लीज़ मेरी एक बात मानिए, नेचर को क्लीन रखिए। यहाँ पर हजारों लोग आते हैं देखने के लिए। आपकी इमेज ऐसी नहीं होनी चाहिए, आपकी इमेज अच्छी होनी चाहिए।
ये जो पैच था 100 मीटर से कम होगा शायद, 60-70 मीटर का होगा। कमर तक पानी है, पूरा भीग चुका हूँ। ये बैग वो भी भीग चुका है। सोनल, अभिमन्यु सब लोग भीग चुके हैं। अच्छा हुआ और भी लोग थे, उन्होंने हेल्प किया, नहीं तो मेरे अकेले से पॉसिबल नहीं था कि उनको लेकर मैं इसे पानी के अंदर लेके चलूँ। बी केयरफुल होकर चलिए, ग्रुप के साथ आता है तो एक दूसरे के हाथ पकड़ के चलिए। अगर अकेले भी आए हुए हैं तो भी किसी न किसी को दोस्त बना के उसका हाथ पकड़ के चलिए, तो सेफ्टी के हिसाब से यहाँ पर चल पाओगे, नहीं तो पानी में कहीं भी गिर जाओगे। पत्थर इतने धारदार है, तेज धार है, कहीं से भी लग सकते हैं। कैसा लग रहा है? अच्छा। ये एंड है, स्टार्ट टू एंड। तो दोस्तों मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। अगर आप संदन मेले में आ रहे हैं तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक का 2 किलोमीटर का जो रूट है, बीच में पानी का एक पेज है 70-80 मीटर का, और भी 2-3 जगह पर छोटे छोटे पानी के पेज है। आपको वहाँ से लेके यहाँ तक आना है। इसका असली एडवेंचर वही है। अगर आप इसमें आ रहे हैं और बीच रास्ते से वापस जा रहे हैं तो कोई मज़ा नहीं इसके आने, इधर आने के लिए। संदन वैली लाखों साल पुराना एक कोई ऐसा एक्सीडेंट हुआ है, 2 पहाड़ फट के अलग हो चुके हैं और ये हुआ है। टोटल यंगस्टर है इधर, और कुछ है नहीं। लेकिन इसका सही जो, अगर आपको मज़ा लेना है तो आप स्टार्टिंग से लेके एंड के पॉइंट तक जरूर आइए। ये उनके लिए ही है जो एडवेंचर को अपने पैशन की तरह लेके चलते हैं। बस ये वीडियो देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक गुड बाय, बाय बाय, आओ जाओ।